हमारे बचपन का पार्क, जहाँ आने के लिए हम झूठ बोल देते थे मम्मी से। मैं तो बोली ही थी, खैर मैं जूही और पूजा आते थे यहाँ। एक बार मम्मी ने झूठा पकड़ के ना तीनों को घसीट के ले गया था गाड़ी से। जय बाबा मोहन राम। अरे नहीं, क्या कहते हैं उसको, जब मैसेज करा था ना हम रात में सो गया था खराटा मैं इधर देख। मुझे भी आधे घंटे पहले कल मिला यहीं पे गाड़ी मोड़ पे जा रहा था। हमें छोड़ के गया और हम तब से बैठे हैं। पता है एक इको में बैठे तो बोला 100 रुपए लूंगा। मैं कहा 80 रुपए लेता है। ऐसे मैं पिछली बार गया सुबह। हाँ तो मैं बोला गुड मॉर्निंग गाइस। सुबह 6:36 पे उठे हुए हैं हम लोग, मैं और रिया। मैं तो फिर भी टाइम से ऑफिस आ गई, रिया को लेट हो गया यार, मुझे बहुत बुरा लग रहा है। एंड ऑफिस जल्दी आ गई हूँ मैं। विशाल से लिख रहे थे रिपू 9:30 बजे है जाने, और मैं आ गई हूँ 8:55 पे गाइस। क्यों हिला डाला ना। चलो फटाफट अपने हुलिया थोड़ा सा ठीक करके चलते हैं ऊपर फ्लोर पे। तो बाहर का मौसम बहुत ज्यादा खराब हो गया, पूरा काला बादल हो गया है, मतलब इतनी सी भी रोशनी नहीं बची, पूरा काला हो गया है। आई विश मैं आपको दिखा पाती हूँ। अभी काम कर लेती हूँ, बाद में दिखाऊंगी फर्स्ट ब्रेक में, अगर उस वक्त तक ये मौसम रहा तो। गाइस व्हाट इज दिस, मुझे लगा सिर्फ मौसम है और बादल छाए हुए हैं। अभी बाहर से गुंजन मैम आई, वो कह रही है बहुत तेज बारिश हो रही है, वो भी मोटी मोटी बूंदे, बहुत तेज बारिश हो रही है। आज फिर ऑटो वाले हमसे 400 रुपये लेंगे, वो भी कितनी सी दूरी का, 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर का, बस 400 रुपये ले लेंगे। और आज तुम्हारी बहन स्ट्रगल करके जाएगी, पैसा फूकेगी नहीं। तुम्हारी बहन ने इस महीने बहुत पैसा फूका है, सैलरी से ज़्यादा मेरा एक्सपेंस दिखा रहा है मुझे। अब नहीं होगा ये, मत करो यार, चलो मुझे रिकॉर्ड मत करो। गाइस देखो 24 और 25 पे ये छुट्टी पे चला गया था, तो मैं नहीं रिकॉर्ड कर पाई। ऐसा लग रहा है कोई ये बड़ा हीरो बन रहा है अपने आप को कि ये हीरो है। मुझे देखिए तो मुझे शकल, इसको लग रहा है कि इसको रिकॉर्ड में मैं मर ही जा रही हूँ। हेलो की आस्था नहीं आई है, और बाकी सब लंच कर चुके हैं, और ये मेरे लिए शैलेंद्र लेके आया। थैंक यू शैलेंद्र, थोड़ा लेट आया बट अच्छा है कि ले आया। गाइस मैं यहाँ आराम से बैठ के लंच कर रही थी, फिर मेरे पास करण आया, क्योंकि करण को भी लंच करना था। हम दोनों का लंच टाइम आज सेम हो गया, ठीक है। एंड करण तुझे क्या लगता है कि मेरी एज क्या है? पहले इसने मुझसे पूछा कि शादी कब कर रही है, मैंने कहा इसी साल शायद हो जाए, इसी साल शायद हो जाए। तो इसने कहा एज क्या है तेरी, तो मैंने कहा तू बता तेरे को कितनी लगती है, बताइए जल्दी, जो बोला वही। 25 के आसपास लगती है। अगर आप अपनी एज से यंगर दिख रहे हो, लोगों को लग भी रहे हो, विच इज़ अ गुड थिंग फॉर अ गर्ल। लड़कियों के लिए अच्छा है, बेस्ट। और ये पहला इंसान नहीं है, मैंने ऐसे वीडियो प्रूफ में बहुत लोगों को लिया है, बहुत लोगों, ट्रेन में, बस में। अब मैं तुझे अपनी एज बताऊंगी, रुक जा। वो देखो बारिश हुई थी बाहर, मैं यहाँ बैठी हूँ। दोस्तों मजाक से हट के मौसम एकदम घेरा हुआ है, रात को खूब तेज बारिश होगी पक्का। पानी भी नहीं पी रहे तो भी वॉशरूम आना पड़ रहा है। बहुत कम पानी पिया है मैंने अभी तक, फिर भी वॉशरूम आना पड़ रहा है, ठंड की वजह से वॉशरूम आना पड़ रहा है। चलो बाय गाइस। समझाने में अगर कोई ना समझे तो उसे कट ऑफ कर देना चाहिए, और ये मैं हमेशा कर चुकी हूँ, ये मैं बहुत बार कर चुकी हूँ, तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, आई हैव नो इश्यूज। बाय द वे मुझे मेरा स्वेटर बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत लोगों को अच्छा लगा है, बहुत लोगों ने बोला क्यूट लग रहा है, उनमें से ये भी है एक। गीली सड़कें कितनी बढ़िया लगती है यार, मेरे को अच्छी लगती हैं, बस कीचड़ ना हो, सड़कें हो गीली कीचड़ ना हो। बॉयफ्रेंड और बारिश में चिक ना, ऐसा पॉसिबल नहीं है। ये तो कुछ अलग ही बोलती है भाई। एक तो ये देखो टाइमिंग, और एक ये देखो क्लाउडी, और मैं अभी भी आई हूँ बिकॉज आई हैव वर्क, आई हैव सो मेनी वर्क। इस ठंड का लेवल समझ लो आप, ये देख लो, शॉल है पूरी, ये भी है। बाय पुलकित। और कोई नहीं बचा हुआ है, बस पुलकित भाई और प्रिंस सर, और ये दोनों। विशाल सर भी चले गए यार, क्योंकि ऑब्वियसली वो अभी तक रुके ही हुए थे। गाइस आप ये देख पा रहे हो, बारिश की बूंदें दिखाने की कोशिश कर रही हूँ मैं आपको। वो तो शुक्र है कि मैं और रिया
हम दोनों ऑफिस से रूम पे आ गए, अदरवाइज तो क्या ही हाल हो जाता हमारा, बुरा हाल हो जाता, बुरा जिसे कहते हैं।